नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी वीडियो रेलवे के मेडिकल टेस्ट में आपके गुप्त अंग यानी पर्सनल पार्ट की जांच से जुड़ी हुई है कि क्या गुप्त अंगों की जांच की जाती है या नहीं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को यह बता दूं कि यह वीडियो सिर्फ आपको जानकारी देने के लिए बनाई जा रही है। इस वीडियो में दिखाए गए कुछ चित्र इमेजेस आपको अजीब भी लग सकते हैं, इसलिए अगर आप टाइम पास के लिए वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो आगे ना ही देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जब आप अपने सभी एग्जाम्स को क्वालिफाइड कर चुके होते हैं, जिसमें रिटन एग्जाम, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, साइको एग्जाम्स, ये सभी एग्जाम जब आप क्वालिफाई कर चुके होते हैं तब आपको एक फाइनल एग्जाम देना होगा और यह एग्ज़ाम आपको आपकी जॉब दिलवाएगा। और यह एग्ज़ाम कोई रिटन एग्ज़ाम नहीं होता, यह एक मेडिकल एग्ज़ाम है। इसमें आपके बॉडी की जाँच की जाएगी और किसी भी तरह की कोई भी अबनॉर्मल प्रॉब्लम अगर आपको है जो कि आपके पोस्ट के मेडिकल स्टैंडर्ड को अलाउ नहीं करती है, तब आपको इस मेडिकल एग्जाम में फेल कर दिया जाता है। यहाँ मैं सिर्फ पर्सनल पार्ट्स से जुड़े टेस्ट की बात करूँगा। जैसा कि आप सभी में से किसी ने ALP, टेक्नीशियन, RPF और JE इन सभी में से किसी भी पोस्ट पर अप्लाई किया है, तब आप सभी को इस पर्सनल पार्ट एग्ज़ाम को देना होगा। यहाँ यह एग्ज़ाम सबसे ज़्यादा टफ़ ALP की पोस्ट के लिए होता है और अन्य पोस्ट पर यह एग्ज़ाम इतना ज़्यादा टफ़ नहीं रहता है। अब हम आते हैं टेस्ट की बात पे कि क्या क्या टेस्ट लिए जाएंगे। पर्सनल पार्ट के मेडिकल टेस्ट होते समय आपके हाइड्रोसिल्स, पाइल्स, हार्निया, इन तीनों की जांच की जाएगी। अब सवाल यह आता है कि यह जांच कैसे करी जाएगी। इन सभी को चेक करने के लिए डॉक्टर और उनकी टीम आप सभी कैंडिडेट्स को एक डार्क रूम में ले जाया जाएगा, जहाँ डॉक्टर, उनकी टीम और आप होंगे। और अधिकांश तौर पर यह टेस्ट एक साथ एक से अधिक कैंडिडेट्स का ले लिया जाता है और यहाँ डॉक्टर आपको आदेश देते हैं कि आप अपने सभी कपड़े उतार दें और सभी कैंडिडेट्स लास्ट में अंडरगारमेंट्स पे आके रुक जाते हैं और फिर दोबारा से डॉक्टर्स के द्वारा आदेश आता है कि सभी कपड़े उतार दें, यानी कि आप अपने अंडरगारमेंट्स भी उतार दें। तो फिर सभी कैंडिडेट्स एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। फिर से डॉक्टर की आवाज़ आती है, जल्दी उतारो, शर्माओ मत। और फिर एक एक करके सभी कैंडिडेट्स अपने अपने अंडरगारमेंट्स को उतार देते हैं और शांत खड़े रहते हैं। तो यहाँ पर यह बात समझ में आपके आ गई होगी कि आपको अपना मेडिकल टेस्ट देने के लिए अपने अंडरगारमेंट्स उतारने पड़ेंगे। मगर टेक्नीशियन और JE RPF में ऐसा नहीं है। उनको सिर्फ पैंट उतार कर, यानी कि उनको अंडरगारमेंट्स में ही ये चेक कर लिया जाता है। लेकिन ALP का जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो A1 होने की वजह से ALP का टेस्ट अन्य सभी पोस्टों से ज़्यादा टफ और डीपली चेक किया जाता है। अब यहाँ आपके पर्सनल पार्ट को चेक किया जाएगा, जिसमें आपके अंडकोश यानी कि टेस्टिकल्स की जांच की जाती है। डॉक्टर उन पर टॉर्च की रोशनी से चेक करते हैं कि कहीं आपके टेस्टिकल्स में कोई सूजन या पानी का भरा होना या हाइड्रोसिल का होना चेक करेंगे या कहीं हार्निया का होना चेक किया जाएगा। अगर यहाँ सब कुछ ठीक होता है तो फिर डॉक्टर्स की एक आवाज़ फिर से आती है कि सभी कैंडिडेट्स घूम जाएं। और जब आप सभी घूम जाएंगे तो डॉक्टर्स क्या बताएगी कि सभी लोग झुक जाएं और ज़ोर से खांसें। और जब सभी आप लोग ज़ोर ज़ोर से खांस रहे होंगे, उसी बीच में डॉक्टर्स के द्वारा आपके पाइल्स को चेक कर लिया जाएगा कि इस कैंडिडेट्स को पाइल्स या बवासीर की कोई प्रॉब्लम्स है या नहीं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ कुछ ही मिनटों में आपके अंडरगारमेंट्स उतारने के बाद में सभी टेस्ट हो जाएंगे। अब तक तो बात करी थी टेस्ट कौन कौन से चेक किए जाएंगे और कैसे चेक किए जाएंगे। अब बात करते हैं कुछ आपके दिमाग में उठ रहे सवालों की, जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि क्या पेनिस का साइज़ मायने रखता है या नहीं, या कोई भी जांच पेनिस के साइज़ की नहीं की जाती, या आपके पेनिस के साइज़ का कुछ भी मायने नहीं रखता है। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको जरा भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इस संबंध में और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाएं। तो इसी के साथ ही वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और चैनल पर बने रहने के लिए एक बार फिर से आपका तहे दिल से धन्यवाद।